धनबाद स्टेशन का दक्षिणी छोर का ये नज़ारा, अंडरपास पुल, नाली का पानी झरना की तरह बह रहा है। ये अंडरपास दक्षिणी छोर। यदि इधर से आ रहे हैं आप तो नाली के पानी से स्नान करके ही जा सकते हैं अंडरपास पुल दक्षिणी छोर। ये है दक्षिणी छोर। देखिए नाली के पानी से कैसे ये देखिए नाली के पानी से